बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कमर जमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आप देख सकते हैं कि आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपके लिए अप्लाइंसेस से रिलेटेड कुछ चीज़ें लेके आया हूं और उसमें से कुछ चीज़ों को अनबॉक्स करूंगा। लाइक आप देख सकते हैं मेरे पास फोनेक्स कंपनी का भी स्टॉक पहुंचा है, जिसमें किचन हुड और किचन हब ये सारा स्टॉक पहुंचा है। और इसमें मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए हब को अनबॉक्स करूं और अनबॉक्स करते हुए आपको चेक कराऊं कि इसकी क्वालिटी कितनी ज़बरदस्त है। और आपने जब अपने किचन के लिए एक हब परचेज करना है तो आपके पास किस तरह का हब होना चाहिए, तो ये चीज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरे पास फोनेक्स के हब पड़े हुए हैं। इसमें मुफ्तलिफ मॉडल हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं R2107 इस तरह से सारे मॉडल है और यहाँ पे भी पड़े हुए हैं। अब इसको हम अनबॉक्स करते हैं और चेक करते हैं जी इसकी क्वालिटी ये क्या चीज़ है। पैकिंग से तो देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। फोनेक्स का 3 बर्नर हब है और मॉडल प्रॉपर इसका मेंशन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं R2107 और इसकी जो टाइप आ जाती है गैस टाइप, इसमें LPG है। ठीक है जी। अब ज़रा इसको अनबॉक्स करके चेक करते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है, क्योंकि ये भी बिल्कुल नया मॉडल आया और मुझे भी बड़ा क्रेज़ हो रहा था कि मैं चेक करूं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। और इसको चले जी पहले तो इसको पैकिंग से बाहर निकालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके ऊपर ये जो टेप लगी है इसको काट लेते हैं और उसके बाद इसको बाहर निकालते हैं इससे सीजर के साथ। आप ये देख सकते हैं इसकी पैकिंग। तो यहाँ पे इसके साथ ये एक आप पेपर ये गत्ता सा देख रहे हैं। सम टाइम लोग इसको ज़ाया कर देते हैं, लेकिन ये बड़ी काम की चीज़ है। ये स्पेशली बेसिकली है इसकी मेजरमेंट। ये बिल्ट इन मेजरमेंट होती है कि जब आपने इसको मार्बल के अंदर कटिंग करके लगाना है, तब आपके पास चूल्हा अगर ना भी हो, ये चीज़ हो आप मार्बल के ऊपर रख के, तो इसका वो साइज़ लेके उसको आप कटिंग कर सकते हैं। तो इसको आपने कभी भी ज़ाया नहीं करना। सम टाइम लोग ये पेपर ही समझते हैं और इसको उठा के ऐसे फेंक देते हैं, जैसे मैंने फेंक दिया। क्या बात है, ज़बरदस्त चीज़। आप ज़रा इसकी क्वालिटी चेक करें। इसके ये बर्नर भी हैं और ये बर्नर भी है और यहाँ पे इसके ऊपर पेपर लगा हुआ है। सबसे पहले तो ज़रा इसको इसके बर्नर की क्वालिटी चेक करें। ये सारा देगी बना हुआ है और हाई एंड है। अब इसको ज़रा पहले बाहर निकालते हैं और फिर इसको प्रॉपर हम करेंगे फिट। उसके बाद आपको चेक कराते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है। अब ज़रा इसके साइडों पे फोम है, मेरे ख्याल से इसको ऐसे फाड़ लेते हैं। तो देखिए आप ज़रा इसको कैसे इंस्टॉल करना है। ये तो पैकिंग से वेट में तो काफ़ी ज़्यादा है। अब इसको ज़रा मैं रखता हूँ एक साइड पे। उसके बाद इसको प्रॉपर फिट करेंगे। ये है इसकी पैकिंग। अब साइडों पे भी इसकी फोमें लगी हुई हैं जो सेफ्टी के लिए, कि जब ट्रैवलिंग में इसको प्रॉब्लम ना बने। अब ज़रा हम इसको प्रॉपर फिट करते हैं। फिट करने के बाद आपको दिखाते हैं जिसकी क्वालिटी कैसी है। एक तो इसका जो ग्लास है वो 8 mm का बहुत अच्छा, और इसके बटन की क्वालिटी बहुत अच्छी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं QC क्वालिटी चेक फोनेक्स कंपनी का ये क्वालिटी चेक पास किया उन्होंने। तो यहाँ पे इसके साथ एक मैनुअल बुक है कि आपने इसको किस तरह से ऑपरेट करना है। जब आप मेरी वीडियो देख लेंगे तो तब आपको बिल्कुल भी इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अब ज़रा इसके बर्नर ये देख रहे हैं, साइडों पे इन्होंने टेप लगाई हुई है। इसको जनाब इसका तरह ये इसके साथ कुछ पीसीज होते हैं। जब सम टाइम आपके पास नया हब जाता है तो आपने इसको कैसे फिट करना है, ये इस तरह आप इसको ऐसे लगाएंगे। उसके बाद ये बर्नर इसका ऐसे लगेगा। ये चीज़ ये एक्सेसरीज में ये छोटा पीस इसका इस तरह लगेगा। अब ये भी बराबर इसको भी लेवल पे कर लेते हैं। ये देखिए ये चीज़। अब ये एक साइड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये टेप तो ऊपर लगी हुई है, लेकिन प्रॉपर जो इसके बर्नर की फिटिंग है, प्रॉपर जिस तरह से बर्नर को यहाँ पे फिटिंग होनी चाहिए इस तरह से नहीं है। ट्रैवलिंग में ये सारा आगे पीछे हिल गया था। अब मैंने प्रॉपर ये देख सकते हैं। जब आपने फिट करना है तो आपने इस चीज़ का मेक श्योर कर लेना है। अब ये ऐसे घूम रहा है तो इसका मतलब ये प्रॉपर अपनी जगह पे बैठ गया है और ये चीज़ें आपने इस तरह से उस पर लगा देनी है। अब आ जाती है इसके ऊपर ये कड़े हैं। ये सारा देगी कड़ा यूज़ हो रहा है, बहुत ही हैवी है। मतलब आपका बड़े से बड़ा अगर कोई देगचा हो वो भी आप रख सकते हैं। और ये देखें आप क्या ज़बरदस्त क्या स्टाइलिश एक हब है। ये तो आपकी किचन की ब्यूटी को चार चांद लगा देगा। और इसकी फिटिंग ऐसे बना दी है उन्होंने कि प्रॉपर जो इसकी हीट है वो जो आप इसके ऊपर बर्तन रखेंगे सिर्फ और सिर्फ उसी में आएगी। और सबसे जो मेन इसका जो मैंने अभी तक एक चीज़ नोट किया है, ये मैं खुद फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, लेकिन जो मैंने एक चीज़ नोट की है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग ना एक कंप्लेंट करते हैं जी कि हम आपसे चूल्हा लेके गए हैं, लेकिन उसके बर्तन जब हम उसको यूज़ कर रहे होते हैं, एक तो वो बर्तन काले करता है। वो प्रॉब्लम होती है कि अगर आप वो सिलेंडर पे इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी टाइप सुई गैस पे होगी तो ये प्रॉब्लम होगा, वो तो जट चेंज हो जाते हैं।
लेकिन जो सबसे मेजर प्रॉब्लम बनती है लोगों को, वो कहते हैं जी कि इसके बटन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, स्टक हो जाते हैं, वो कपड़ा लेके उनको आगे पीछे मूव करना पड़ता है। अब ये देखें आप, इसकी हीट को यहाँ पे उन्होंने सिक्योर कर दिया है। अब ये जिस तरह की ये इसकी शेप बनी हुई है, ये डाई बनी हुई है, एक उन्होंने बर्नर के सराउंडिंग में एक वॉल बना दी है, जो प्रॉपर हीट को आपके बटन तक नहीं आने देगी, क्योंकि बटन का और बर्नर का जो डिस्टेंस होता है वो बहुत कम होता है। प्रॉपर्ली जब इसके ऊपर कोई बड़ा बर्तन रखते हैं तो तब वो और कम हो जाता है, और उसकी हीट जो है ऐसे फैल के बाहर आती है, ऐसे फ्लेम जो होता है। तो जिससे वो इस तरह से वो फैलता भी है, तो तब भी उसके बटन को हीट आती है। लेकिन इसके अंदर मुझे लग रहा है कि ये नहीं होगा, ये इतना ज़बरदस्त ये देगी है, और इसका इम्पोर्टेड बर्नर हीट तो इसकी बहुत ज़बरदस्त होगी। और इसकी ब्यूटी की बात करूँ तो क्या ही लाजवाब, और वेट में बहुत ज़्यादा, मतलब इसको उठाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, काफ़ी हैवी बना हुआ है। और इसके बटन बटन की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये भी सारे मेटल के अंदर है, ये क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है जी। तो अगर जो भी लोग अभी मेरी वीडियो देख रहे हैं और आप प्लान कर रहे थे कि आपने अपने किचन में एक बहुत अच्छा हब लेके आना है, तो वन ऑफ द बेस्ट यूनिट है, क्योंकि पूरे घर के अंदर अगर आपकी सबसे जो मेन चीज़ होती है वो किचन होता है। किचन में जो मेन चीज़ होती है वो होता है आपका हब, जिस पे आपने 3 टाइम खाना बनाता है, गेस्ट आ जाते हैं, चाय बनानी होती है, चूल्हा बहुत प्यारा हो, फ्लेम बहुत कम, हीट कम आ रही हो, तो एक आपको आधा घंटा लग जाए तो बंदा डिस्टर्ब हो जाता है। ये आपकी जो मिनटों का काम है वो सेकंडों में करेगा, जो घंटों का वो मिनटों में करेगा। अब प्रॉपर यहाँ पे इसकी नीचे फिटिंग की बात करूँ, तो ये इसके स्टैंड लगे हुए हैं, डिजिटल स्टैंड, अगर आप इसको फ्लैट टेबल पे रखना चाहें तब भी रख सकते हैं। अगर आप इसको फिटिंग करना चाहते हो तो जैसे मैं पहले बता रहा था, इसको साइज़ को लेने से बेहतर है कि आप इसका जो डाया बना हुआ है, ये पेपर है, इसकी कटिंग करके लगा दें, तो आपका प्रॉपर ये मार्बल में फिटिंग हो जाएगी। उसके बाद ये ऑटो इग्निशन होता है। ऑटो इग्निशन मीन कि आप इसको पीछे से गैस का पाइप लगा देंगे और उसके बाद आप इसको यूज़ करेंगे। लेकिन सम टाइम लोग लेके जाते हैं, कहते हैं जी ये तो माचिस के साथ, लाइटर के साथ चल रहा है, वैसे नहीं चल रहा। तो क्या प्रॉब्लम बनती है, यहाँ पे आप देखेंगे ना, तो ये देखें आप, ये चेक कीजिएगा, यहाँ पे ये इसका एक बना हुआ है, सॉरी वो बर्नर नीचे गिर गया। यहाँ पे ये जो बना हुआ है, एक यहाँ पे इसका बॉक्स है जिसके अंदर आपने सेल को ऐड करना है। जब आप इसमें सेल डाल देंगे तब जाके ये ऑटो इग्निशन होगा। अगर आप इसमें सेल नहीं डालते तब ये आपका प्रॉपरली एक आपके लाइटर के साथ या आपकी माचिस के साथ ये चलेगा। तो इस चीज़ का भी आपने ख्याल रखना है। और इसका जो पीछे गैस का पाइप है उसकी बात करूँ तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखें, ये चेक करें, यहाँ पे आपने प्रॉपर इसका गैस का पाइप लगा देना और उसके ऊपर क्लम्प जो है वो मस्त लगाना है। और पाइप कोशिश करना है आपके आपके पास एक अच्छी क्वालिटी का हो, ताकि आपको प्रॉब्लम ना बने। बिलीव करें बहुत भारी है, इसको उठाना बहुत मुश्किल है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त चूल्हा है। वो नेक्स्ट कंपनी का है जो मलिक ब्रदर इलेक्ट्रॉनिक्स खड़ियों पे मौजूद है, जो आपको यहाँ पे कैश पे भी मिलेगा और इंस्टॉलमेंट पे भी मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी और आप बहुत अच्छा चूल्हा परचेज़ करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। क्योंकि अगर आप ये चूल्हा परचेज़ करने आते हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, बेल आइकन को प्रेस किया होगा, तो आपको इस चूल्हे पे मिलेगा एक्स्ट्रा डिस्काउंट, जिसके लिए आपको आना पड़ेगा मलिक ब्रदर इलेक्ट्रॉनिक्स खरियां पे। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।